नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विवेक सिंह। आप देख रहे हैं टैग विवेक क्रिएटर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कॉपीराइट फ्री म्यूजिक, वीडियो और टून कहां से डाउनलोड करें। तो आज की वीडियो में कॉपीराइट फ्री म्यूजिक और वीडियो और टून डाउनलोड करने तक का कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों कॉपीराइट वीडियो, म्यूजिक और साउंड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले इसको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। यहाँ पर इमेज टाइप करते हैं, इमेज, ठीक है, इमेज। यहाँ पर इमेज टाइप कर दिया, उसके बाद हम सर्च पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही सर्च पर हम क्लिक करेंगे तो हमें ये पता करना है कि कॉपीराइट फ्री कौन सी है और नो कॉपीराइट कौन सी है, जो हम कॉमर्शियल में यूज कर सकें, जैसे यूट्यूब के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर इसे इस तरह से करेंगे और यहाँ पर आपको इमेज पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे इमेज पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर आना है टूल पर। यहाँ पर टूल दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे इस तरह से। अब यहाँ पर लिख के आ रहा है यूजेस राइट्स, ठीक है। अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर कॉमर्शियल एंड लाइसेंस, अगर नीचे वाले पर क्लिक करेंगे तो आपको कॉमर्शियल लाइसेंस वाले वीडियो या मिल जाएंगे जो आपको ख़रीदने पड़ेंगे, लेकिन हमें कॉमन क्रिएटिव लाइसेंस लेना होगा। क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस हमें इमेज चाहिए फ्री वाली, ठीक है, जो हम कॉमर्शियल में यूज़ कर सकें। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। और आपके सामने जो इमेज हैं ये सब कॉपीराइट फ्री हैं, इनसे आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं देगा। ये 90%, 99% ये नो कॉपीराइट इमेज है, यहाँ से आपको कॉपीराइट नहीं मिलेगा, ठीक है। आप इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं, उसके बाद आप कॉमर्शियल में यूज कर सकते हैं। जैसे वीडियो का बैकग्राउंड आप लगा सकते हैं और थंबनेल में ऐड कर सकते हैं, ठीक है, किसी तरह से ऐड कर सकते हैं। दोस्तों दूसरा तरीका है, आपको यहाँ पर पिक्सावी, ठीक है, आप यहाँ से पिक्सावी पर क्लिक करेंगे इस तरह से। ये वेबसाइट है पिक्सावी, ठीक है। आपको यहाँ पर बहुत सारे कॉमर्शियल आप यूज कर सकते हैं। कॉमर्शियल के लिए आपको यहाँ पर फ्री फ़ोटोज़ दिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से स्क्रॉल करेंगे और आपको यहाँ पर बहुत सारे फ़ोटो मिल जाएंगे जो कॉपीराइट फ्री हैं। आप इसे कहीं भी यूज कर सकते हैं, आपके यूट्यूब पर या फेसबुक पर कभी भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आप यहाँ से ऑल इमेज पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ से आप वीडियोज़, फ़ोटोज़, ठीक है, वेक्टर्स, म्यूजिक, साउंड इफ़ेक्ट और गिफ्ट और यूजर्स, आप यहाँ से कुछ भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से वीडियो पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारी वीडियो आ जाएंगी, ठीक है। आप यहाँ से वीडियो चुन सकते हैं। यहाँ पर वीडियो पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आप यहाँ पर आउटरो कर सकते हैं। उसके बाद सर्च पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने बहुत सारी आउटरो मिल जाएंगी। आप यहाँ से अपने यूट्यूब के लिए आउटरो चुन सकते हैं, ठीक है। ये बहुत सारी आउटरो हैं, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये सब्सक्राइब बटन है, आप यहाँ से सब्सक्राइब बटन डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, अपना लोगो वगैरह लगा करके और अपनी वीडियो में लगा सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से इंट्रो भी ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बैकग्राउंड, वॉलपेपर, ठीक है, स्काई, आपको यहाँ पर बहुत सारी कॉपीराइट फ्री वीडियो, इमेज और साउंड इफ़ेक्ट और म्यूजिक आपको बहुत सारी मिल जाती हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट में कुछ दावा होता है कॉपीराइट आने का, लेकिन कुछ चांस नहीं होते हैं। लेकिन कभी कभी कोई कॉपीराइट दे देता है, लेकिन 99% कॉपीराइट यहाँ से नहीं आता है, ठीक है। यहाँ पर इस तरह से यूट्यूब पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर सर्च करना है नो कॉपीराइट वीडियो, ठीक है, इस तरह से नो कॉपीराइट म्यूजिक। तो आपको यहाँ पर एक चैनल मिलेगा नो कॉपीराइट का, ठीक है, नो कॉपीराइट साउंड। यहाँ पर आपको नो कॉपीराइट साउंड प्रोवाइड किए जाते हैं। आपको यहाँ पर कोई कॉपीराइट देखने को नहीं मिलेगा। ये चैनल है इनका नो कॉपीराइट। आप यहाँ से कॉपीराइट फ्री वीडियो और म्यूजिक यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद अपनी म्यूजिक में बैकग्राउंड में यूट्यूब के लिए लगा सकते हैं। यहाँ से बहुत सारे मिल जाएंगे, आप इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए बहुत सारे ऐप होते हैं, उनकी मदद से आप कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐप का नाम नहीं बताऊंगा, ये कम्युनिटी गाइडलाइन के खिलाफ है, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो उसे लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।